রাধে রাধে বন্ধুরা, তোমরা কেমন আছো? আশা করি তোমরা সবাই ভালো আছো, আমরাও সবাই ভালো আছি। তো সকাল সকাল ঘুম থেকে উঠে গেছি, দেখতেই পেলে 7:19 বাজে। উঠে উঠেই ছেলেকে দেখো, আমার বড় মশাই রেডি করাতে স্টার্ট করে দিয়েছে। আর আজকে আমি যে ভিডিওটা বানাচ্ছি, সেই ভিডিওটা হচ্ছে দুই দিকে বেনুনি করে। তো একটা আমার ছোট্ট বোন আছে, তো ও বাংলা কথা পারে না, ও হিন্দিই বুঝতে পারে। তো মেয়ে উসকো বোল রই হুঁ জি আপনে বোলে থে এক ঘুমনে বালা জো ব্লগ হোগা ও বানানে কে লিয়ে, মে জরুর বানাউঙ্গি। আব থোড়া মৌসম খারাপ হে, ইসলিয়ে হাম লোগ ঘুমনে নেই যা সকতি হি। তো জব মৌসম ঠিক হো জায়েগা, মে জরুর আপকে লিয়ে মে ভিডিও বানাউঙ্গি জি, মেরা সুইট সুইট সিস্টার। তো চলো, আজ মে সোচা আপকে লিয়ে, মেরা জো জো ফ্রেন্ড হে সবকে লিয়ে, আজ এ সুইট বালা এক ব্লগ শেয়ার করতি হুঁ। দেখো, দু সাইডে মে পোনিটাইল কর লিয়া হুঁ, মুঝে তো হিন্দি নেই আতা হে। তো মেরা হাজবেন্ড মুঝে কুছ পুছ রাহা হে, তো মে ও বাত বোল রই হুঁ। আজ হিন্দি মেই ব্লগ কর রই হুঁ। আপ লোক বহুত সারা ফ্রেন্ড হো মুঝে হিন্দি ব্লগ করনে কে লিয়ে বোলতি হো, মুঝে হিন্দি নেই আতা হে জি, ফির ভি মে সোচ লিয়া চলো আজ বানা হি লেতি হুঁ হিন্দি ব্লগ। তো দেখো, ইহা পর মেরা ভগবান জি হে, উসকো সুবহা মে এ জো পর্দা হোতা হে উসকো মে সমেট দেকে, ইসকো পহলেই মে হাত জোড় করকে নমস্কার করতি হুঁ। মেরা জো সামান হে ইধার উধার রাখতি হুঁ, ও ঠিকঠাক করকে রাখ দেতি হুঁ। পহলা শুরু হোতা হে ভগবান দর্শন করকে, ফির দেখো লড়কা কো হাজবেন্ড লেকে যায়েগা স্কুল, ফির বারিশ শুরু হো গয়া। কিতনা বারিশ হো রা হে দেখো, ইতনা বারিশ হো রা না, কপড়া সব কই সুখি নেই রা হয়, কপড়া ধোতি হো সুখতে নেই হে, ইতনা টেনশন হো গয়া ক্যা বোলো। আর কপড়া ভি বহুত সারা হোতা হে, মেরা পুরা মাথা সর দর্দ হো জাতা হে। তো হাজবেন্ড কো বোলতি হো, তুম কুছ কাম নেই করতি হো ইধার উধার, মেরা কপড়া সুখানে কে লিয়ে মে বহুত টেনশন মে রহতি হুঁ। তো হাজবেন্ড বোলতা হে, ইতনা কপড়া মত ধো জি, তো মে ক্যা করু জি, ইতনা কপড়া হো জাতা হে। ফির মেরা হাজবেন্ড না এক জব গৃহ প্রবেশ হুয়া তা, তো উস টাইম পে এক দেখো ইতনা আচ্ছা সা এক জো রস্সি টাইপ কে হোতা না, কপড়া ডাল কে উসকো হাম রস্সি কো টান দেতি হুঁ, ফির উপর উঠ জাতা হে, বহুত সুন্দর হে। তো ইসমে মে জে ছোটো ছোটা কপড়া হোতা হে উসকো আচ্ছা আচ্ছা করকে দে রহি হুঁ। এক দিন মে তো নেই সুখতা হে কপড়া, দো দিন তো লগি জাতা হে। মে পহলে আপ লোক কো সরি বোল লেতি হুঁ, মুঝে সচ্চি মে হিন্দি নেহি আতা হে, ফির ভি আপ লোক মেরা বহুত সারা ফ্রেন্ড হো, হিন্দি ব্লগ পসন্দ করতি হো, বোলতে হো হিন্দি হিন্দি ব্লগ বানাও, তো মে সোচা থোড়া আপ লোক কে সাথ আজ হিন্দি মে বাত কর লিয়া। তো বুড়া হোগা তো জরুর মুঝে ক্যা বোলতা হে, মাফ কর দেনা, ঠিক হে। তো চলো, মে আস্তে আস্তে ধীরে ধীরে কাম কর রহি হুঁ, আর আপ লোক কে সাথ শেয়ার করিও। তো উধার পে কাম সমট হো গিয়া, ফির মে থোড়া সা পানি পি লিয়া, বেডরুম পে আ গিয়া, মেরা বেটি কো বুলা রই হুঁ, উঠ কে যাও বাবু পড়াই করনা হে, উসকা স্কুল 10 বাজে হে, তো উসকো বোলা থোড়া পড়না হে, উঠ যাও। তো দেখো ইধার কা জো কাম হে, মে ধীরে ধীরে এসব করতি হুঁ, ক্যা বোলো, গরমি ভি লগ রাহা হে আর বারিশ ভি পড় রাহা হে, বহুত টেনশন মে হুঁ। তো চলো ধীরে ধীরে মে কাম করতি রহু, মেরা জো ব্লগ হে আপ লোক শায়দ আচ্ছা লাগে তো এক লাইক কমেন্ট কর দেনা, শেয়ার কর দেনা, প্লিজ থোড়া সা মুঝে সপোর্ট কর দেনা, আপ লোক কা সপোর্ট চাইহে মুঝে, আপ লোক সপোর্ট করোগি তো নেহি, করোগি ইসলিয়ে না মুঝে আগে জানা হে, আপ লোক সপোর্ট নেহি করোগে তো মে ক্যা করুগা আজ বোলো। তো ফির মেরা সুবহা কা জো রুটিন হে স্টার্ট হো গিয়া, সুবহা মে কাম করনা আচ্ছা নেই লাগতা হে সচ্চি মে, রাত মে লেট রাত সোনা পড়তা হে, ফির সুবহা উঠকে পুরা ঘর কা জো জো কাম রহতা সব কুছ মুঝে খুদকেই খুদসেই করনা পড়তা হে। তো আজ সোচা মুঝে কিচেন কা জো কাম হে থোড়া কম করুঙ্গি, থোড়া সা খানা বানানা হে ফ্রিজ মে, ও নিকলুঙ্গি, আর ফির মেরা জো রুম হে সব কো আচ্ছা সে ডাস্টিং করুঙ্গি, ডাস্টিং করনা চাইয়ে না, ক্যা হোতা হে বর্ষা মে থোড়া বহুত সারা ধুল জম জাতা হে, ইসলিয়ে না ইতনা হার্ড টাইম ইসকো সাফ সুতরা করকে রাখনা আচ্ছা লাগতা হে। তো চলো, আর হিন্দি মে বাত নেই করুঙ্গি, বহুত সারা হিন্দি মে বাত কর লিয়া, আপ তো মুঝে বেঙ্গলি বোলনা হে না, হিন্দি মে বাত করো তো ক্যা করো বলো, মেরা বহুত সারা ফ্রেন্ড হে সব কোই বোলতে হো, ইসলিয়ে মে ট্রাই কিয়া সচ্চি মে, আচ্ছা লাগে তো আপ লোক জরুর কমেন্ট মে বোলনা, তো মে জরুর হিন্দি মে ভি থোড়া থোড়া ব্লগ করুঙ্গি। ফির মে জো খাতি হুঁ ও দেখো ইসকো ভিগা কে রাখ রহি হুঁ, ফির মেরা জো যোগা ক্যা যোগা বলতে থোড়া সা ব্যায়াম করনা হে ঘর মে, তো ব্যায়াম কর লিয়া, ফির আ গিয়া সুবহা কা জো মর্নিং কা ঝাড়ু ও স্টার্ট হো গিয়া। তো চলো, মে ধীরে ধীরে কাম করতি রহো, আপ লোক দেখতে রহো।
तो देखो बारिश हो रहा था तो जो मेला से मैं पौधा खरीद के ले आया था ना, तो वो पौधा देखो कैसा हो गया, इसको लगाना पड़ेगा, मिट्टी ख़त्म हो गया। तो मिट्टी में जो गाछ मुझे देता है ना पौधा, तो उसको बोला है मिट्टी आनने के लिए। इसका यहाँ पर मिट्टी का दाम बहुत है, एक बस्ता का दाम है 300 रुपीस। तो मैं बोला देने के लिए क्या करूँ, मुझे तो पेड़ पौधा बहुत अच्छा लगता है, तो मैं सोचा चलो यहाँ पर मैं ये सब रख देती हूँ। एक गाछ इसको बोलता है रंग बाहर बा क्या बोलते मुझे पता नहीं है, मुझे बहुत अच्छा लगता है, येलो येलो कलर का फूल होता है। और मेरा देखो तुलसी जी कितना अच्छा है ना, तो मैं बारिश में इसको अच्छा से रख रही हूँ। और मेरा जो हस्बैंड है ना, यहाँ पर देखो केदूरी है, ता केदूरी जो होता है ना उसका पौधा ऑनलाइन से ख़रीदा। मेरा हस्बैंड को क्या बोलूँ, उसको इतना पसंद है इसलिए वो ऑनलाइन से ही ख़रीद लिया। फिर मैं रूम पे आया, फिर मैं मुँह हाथ पर धो के फिर मैं फ्रेश हुआ, मेरा तब जो काम है वो स्टार्ट हो गया। तो आज जो ब्लॉग है वो तो रिक्वेस्ट ब्लॉग है, दो साइड देखो पॉनिटरी में बना लिया। बरसात में क्या होता है, इतना गंद हो जाए, दो तीन दिन का बाद बेडशीट चेंज करना पड़ता, अच्छा नहीं लगता है ना। धूप होने से क्या होता, धूप होने से घर बड़ी सब इतना अच्छा अच्छा लगता है। तो मैं सोचा चलो ये बेडशीट को चेंज करूँगी, फिर नया वाला एक बेडशीट में इसको बिछाऊंगी। नया मतलब है मैं हर टाइम बिछाती हूँ वही बिछना है, और पूजा का टाइम पे थोड़ा सा बेडशीट मुझे ख़रीदना भी है। देखो मेरा हिंदी इतना अच्छा नहीं है, मैं पहले ही बोला, मेरा हिंदी सुन के आप लोग रोने लगोगी। आज का जो ब्लॉग है आप लोग के पूरा इंटरटेन होगा, पूरा हंसी आएगा, मज़ा आएगा। मेरा हिंदी आप पूरा तक सुनो अच्छा ही लगेगा। और आप लोग जो इतना अच्छा अच्छा बात करती हो, इतना अच्छा अच्छा कमेंट करती हो, मुझे अच्छा लगती है। और आप लोग से बात करते करते थोड़ा सा हिंदी मैं भी सीख ली हूँ, तो होगा हिंदी आएगा, तो थोड़ा टाइम दो, मुझे हिंदी भी सीखना है। फिर मेरा जो पंखा है बहुत धूल था, तो मैं उसको थोड़ा सा साफ़ कर रही हूँ। जो जंगला है ना ये सब भी बहुत सारा धूल हो गया, इतना मैं साफ़ सुथरा करती हूँ फिर धूल जम जाता है। तो चलो ये सब काम मैं करती रहूँ, आप लोग भी देखते रहो। तो उधर का काम मेरा हो गया, फिर मैं किचन में आ गया। देखो आज जो आलू भुजना है, मुझे आलू का भुजिया बनाना है, मेरा लड़का लड़की बहुत पसंद करता है, इसलिए आलू देखो अच्छा से मैं काट के रख दिया। फिर मेरा जो जिया सीट है वो खा रही हूँ, इतना अच्छा नहीं लगता है फिर भी खाना पड़ता है। सच्ची में मेरा हस्बैंड बोलते हो क्यों खाती हो तुम, तो अच्छा ही हो, मुझे दुबली मोटी दुबली ही अच्छा लगती हो। मैं सोचा नहीं, थोड़ा सा मुझे पूजा टाइम है ना, थोड़ा सा मुझे क्या बोलते हैं दुबली होना है, मोटू गोलू मोलू नहीं चाहिए। बोलते हैं तुमको मोटू गोलू मोलू ही अच्छा लगता है, तो नहीं जी मुझे थोड़ा सा क्या होता है वेट लॉस करना पड़ेगा, तो इसलिए मैं थोड़ा सा फिर भी चावल तो खाती हूँ, मैं थोड़ा सा खाती हूँ, इतना ज़्यादा नहीं खाती हूँ। फिर मैं मुझे रोटी इतना अच्छा नहीं लगता है, दही खाती हूँ, जो मिठाई कम कर दिया है, इतना जो मिठाई अच्छा लगता है मिठाई भी कम कर दिया मैंने। मेरे सारा दिन में 10 गो मिठाई खा लेती हूँ, सच्ची में छुप छुप के खा लेती हूँ, इतना डाकती है, इसलिए मिठाई आना छोड़ दिया। इसलिए मैं क्या करती हूँ, चीनी को घूल के खाती थी, तो इस टाइम पर नहीं खाती, सच्ची में चाय पीना छोड़ दिया मैंने। खूब कम टाइम में मैं चाय पीती हूँ, नहीं तो चाय भी नहीं पीती हूँ। फिर भी देखो इधर का जो काम है मैं करूँगी, जो कपड़ा था वो भी धूल मशीन से हो गया, अब उसको क्या बोलते हैं सुखाना देना पड़ेगा, नहीं तो अभी बारिश चली आएगा तो थोड़ा सा सूख जाएगा तो अच्छा होगा। देखो मेरा हिंदी अच्छा नहीं है, मैं बार बार बोल रही हूँ, ठीक है। मेरा आज का जो ब्लॉग है ना, आप लोग ज़रूर हंसोगी, आप लोग पूरा वीडियो को देखो तो अच्छा लगेगा। तो यहाँ पर देखो जो आलू फ्राई करना है, तो मैं इसको देख के जो बाकी जो काम है धीरे धीरे मैं करूँगी। और जो फ्रीज में मछली था ना, मछली का करी था, मैं उसको रखा, थोड़ा सा चावल, ये आज मेरा हम लोग का डिनर हो जाएगा।
तो लड़की आज के चावल नहीं खाया गया, वो बोला मैगी खाया, तो मैगी भी खा गया। फिर मैं तुम्हारे लोग का जब भैया है वो भी सुबह में गया, वो भी खाना नहीं खाया, तो दोनों लोग के लिए यार कैब बनाना है, जो है उसमें ही हो जाएगा। तो चलो ये जो काम करती हूँ धीरे धीरे ये करती रहूँ। देखो मेरा गार्डन में ये पौधा है, आप लोग को पता है इस ये ना वो जो बोलता है सजने, उसका जो पत्ता होता है हम लोग खाते हैं। आप लोग खाते हैं क्या, कमेंट पे ज़रूर लिखना, तो हम लोग को बहुत अच्छा लगता है। मैं सोचा चलो आज मैं बना लेती हूँ, मेरा लड़का को तो साग बहुत अच्छा लगता है, और जो बाज़ार मार्केट में जो साग मिलता है ना मुझे डर लगता है। तो उस टाइम पे जो वर्षा का टाइम होता है ना, मेरा मम्मी बोलता है कुछ भी साग नहीं खाना है, ये जो साग होता है ना इसको खाना पड़ता है। तो मैं सोचा चलो इसको थोड़ा सा तोड़ लेती हूँ, अच्छा लगता है ना, खुद का कुछ होता है गज का खाना का ही अलग वाला चीज़ होता है। तो मेरा लड़का बोल रहा है मम्मी मत तोड़ो इतना सा घास, तो मेरा तो ये जो पौधा ये जो घास था ना बहुत था, मटा सा घास था, तो वो लोग जो काट दिया ना इसलिए थोड़ा सा ही हुआ, और बहुत सारा जो था वो मैं इधर उधर में दे दिया। तो देखो इसको अब अच्छा से बांचना पड़ेगा, क्या बोलते हैं आप लोग हिंदी में मुझे पता नहीं है। तो चलो धीरे धीरे मैं काम करती रहूँ, आप लोग देखते रहो। तो मेरा काम हो गया, नहाना भी हो गया, फिर मैं पूजा का रूम पे आके मेरा गोपू सोना को नहा रही हूँ, मेरा सोना बाबा सोंटू मोंटू, तो इसको नहा के फिर मैं पूजा करूँगी। पूजा के बाद मैं लड़का को खिलाऊँगी, वो ना नहीं खुद से हाथ से खाने से ना बहुत गिराता है, इसलिए मैं खुद उसको खिलाती हूँ, मैं भी खाती हूँ, और क्या करूँगी, फिर उसको सुलाना भी पड़ता है, नहीं तो नहीं पढ़ाई करता, इतना बदमाश हो गया। दो भाई बहन रहने से ना यही तकलीफ होता है।
तो आप लोग का जो हिंदी ब्लॉग अच्छा लगे ना तो एक कमेंट करना, ज़रूर कमेंट करना। और मेरा जो हिंदी जो फ्रेंड हो ना, आप लोग देख के मुझे कमेंट पे ज़रूर लिखना जो कैसे हुआ हिंदी का बात। अच्छा लगेगा तो मैं कोशिश करूँगी फिर एक हिंदी वाला ब्लॉग करने के लिए। सच्ची में क्या होता है, आप लोग अच्छा वाला कमेंट करोगे ना तो मैं बहुत खुश होके मैं बनाना के लिए कोशिश करूँगी। देखो हिंदी तो नहीं आता है ना, तो यहाँ पर दोनों मैंगो रख दिया है, लड़का को खाना है तो बोला ठीक है भात खा लो फिर मैं खिला दूँगी। इसको खिला के फिर इसको सोलाना पड़ेगा। तो हम लोग सो के उठे, फिर मैं चले आया पूजा करूँ पे। अब शाम का 6:30 बज रहा है तो चलो पूजा करूँगी, फिर बाबू लोग को कुछ खिलाना पड़ेगा, फिर मुझे बच्चा को पढ़ाना पड़ेगा। देखो हिंदी मेरा अटक अटक जा रही है ना, बंगाली में बात करने से ये तकलीफ नहीं होता है। तो चलो मैं पूजा कर लेती हूँ फिर तुम लोग के साथ बात करती हूँ। तो मेरा पूजा हो गया, फिर मैं आया किचन में, मेरा लड़का को सूजी खाना है। तो मैं सोचा चलो मेरा जो क्या होता है सूजी बनाने का जो जगह है ना वो किस टाइप का गंद कर रहा है, तो मैं सोचा चलो कुकर में, एक कुकर भी होता है प्लस जो खाना बनाना का क्या बोलता कढ़ाई बोलते वो भी लगता है, तो मैं सोचा चलो इसमें ही बना लेती हूँ। मेरा लड़का तो बहुत हंसा, बोले कुकर में तुम सूजी बनाओगी? बोला हाँ कुछ में बनाने से ही हो जाएगा। तो मेरा लड़का के लिए देखो ले लिया, उसको खिलाऊंगी और उसको पढ़ाऊंगी। तो चलो देखो मेरा लड़का पढ़ाई कर रहा है, मैं भी इसमें बैठूंगी उसको पढ़ाई करूंगी, उसको सूजी खिलाऊंगी। मम्मी का बहुत सारा ड्यूटी रहता है सच्ची में। तो फ्रेंड लोग आज का ब्लॉग अच्छा लगे तो ज़रूर कमेंट पे लिखना, ठीक है? देखो ये भी रखा है, वो कुछ बदमाशी करेगा ना तो डांटूंगी। तो चलो आज के लिए टाटा, गुड नाइट।